नमस्ते दोस्तों, एडिट वन इंटरनेशनल आप सभी के लिए कई प्रकार के प्रोडक्ट्स के बॉक्सेस लेकर आया है। आइए देखते हैं ये प्रोडक्ट बॉक्सेस किस तरह से डिजाइन होते हैं। तो चाहे आपका कोई भी बिजनेस हो, आप किसी भी प्रोडक्ट में डील करते हो, उस प्रोडक्ट के हिसाब से आप अपने कस्टमाइज्ड बॉक्सेस को इन तरह से बनवा सकते हैं। तो देखिए, इस तरह का ये बॉक्स है जिसपे बाहर की तरफ आप अपना प्रोडक्ट का नाम लिखवा सकते हैं, प्रोडक्ट की पिक्चर बनवा सकते हैं और ये देखिए पीछे भी जो है आप अपना प्रोडक्ट बनवा सकते हैं। तो देखिए अब इसको ओपन कैसे होता है। तो इस तरह से जो है ये बॉक्स ओपन होगा और देखिए अंदर जो है एक हाई क्वालिटी की फोम लगी हुई है जो आपके प्रोडक्ट्स को जो है सेफली इसके अंदर रखेगा। तो आपका प्रोडक्ट जिस भी डिजाइन का है उसके अकॉर्डिंग जो है आप इस फोम को बनवा सकते हैं और पीछे भी जो है इसमें आप प्रिंट करवा सकते हैं अपने कस्टमाइज के हिसाब से। और इस तरह से जो है ये बॉक्स फिर बंद हो जाएगा। सो दोस्तों, देरी किस बात की, अगर आप चाहते हैं अपने प्रोडक्ट्स के स्पेसिफिक बॉक्सेस को बनवाने के लिए और अपने कस्टमर्स तक पहुंचाने के लिए, तो तुरंत जो है एडिट वन इंटरनेशनल को कॉल करके अपने बॉक्सेस का ऑर्डर प्लेस करिए और कस्टमर्स तक जो है हाई क्वालिटी के प्रोडक्ट पैकिंग बॉक्सेस पहुंचाइए। थैंक यू।